S25 अल्ट्रा। जी हाँ, अनबॉक्सिंग फर्स्ट इंप्रेशन वीडियो है, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों 2 या 3 चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा। S24 अल्ट्रा लास्ट ईयर का फोन ऑफ द ईयर था। हमने ये ऐसे नहीं कहा है, नियरली 90% लोगों ने, टेक एक्सपर्ट्स ने S24 अल्ट्रा को फोन ऑफ द ईयर कहा था, और उसका ये सक्सेसर है। क्या ये वर्दी सक्सेसर है? मैं कहूंगा यस, और पता चलेगा आपको। दूसरा एक सवाल आया हुआ है डिजाइन के मामले में। लोगों ने कहा है, कमेंट्स में पढ़ रहा था तब, उन्होंने कहा है कि ये मुझे S24 अल्ट्रा से इतना अच्छा नहीं लगा, S24 अल्ट्रा ज्यादा अच्छा था। एक्चुअल में जब मैं वीडियो में देखता हूं ना, ये फोन इतना अच्छा नहीं दिखता है, बट जब एक्चुअल आप हाथ में लेते हो, देखते हो, उसे फील करते हो, द एक्सपीरियंस इज कंप्लीटली डिफरेंट। तीसरी चीज जो एक नोटिस की है मैंने, सब कह रहे हैं कि S25 अल्ट्रा जो है सिर्फ एक AI फोन है, बस गैलेक्सी